बरसात के मौसम में खांसी जुकाम और बुखार होना कॉमन है। इसके लिए मैं कुछ योगा पोज और रेमेडीज बताता हूँ। नंबर 1, भुजंगासना लंग्स को ओपन करता है और ब्रीदिंग इजी बनाता है। नंबर 2, अनुलोम विलोम, इससे इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है और सांस की प्रॉब्लम कम होती है। नंबर 3 है कपालभाति, ये लंग्स को के बलगम निकालने में मदद करता है। नेचुरल रेमेडीज़, रात को 1 गिलास गर्म हल्दी दूध पिए, ये बॉडी को अंदर से स्ट्रांग बनाता है। तुलसी अदरक वाली चाय खांसी जुकाम कम करती है और बॉडी को बर्न अप रखती है। काढ़ा लौंग, काली मिर्च और दालचीनी से बना हुआ इन्फेक्शन से बचाव के लिए